हाय दोस्तों, ये खोर्निनको डैम है और उसका ये मैन मेड वाटरफॉल है। ये मुंबई गोवा हाईवे से लांजा करके एक तालुका है, वहाँ से अंदर 27 किलोमीटर डिस्टेंस पे ये है। और ये बहुत ही ब्यूटीफुल है और इसके अंदर भी जा सकते हैं हम लोग नहाने के लिए। इट्स वेरी ब्यूटीफुल प्लेस एंड डैम ऑल्सो very beautiful place. So please visit this place. It's a new tourist place in Konkan.